हेलो दोस्तों, आज हम लोग यूपी ट्रिपल एस टी का हिंदी टाइपिंग करेंगे दोस्तों। इसमें कंडीशन ये है कि हमें स्लो टाइप करना है एक फ्लो में, और मिस्टेक जो है हमें जीरो या मैक्सिमम एक मिस्टेक, और बैक स्पेस काउंट हमें कम से कम रखना है। ठीक है, तो ओपन करेंगे गूगल क्रोम, देन सर्च करेंगे एयर टाइपिंग प्लेटफॉर्म। लॉगिन हो चुका है दोस्तों, और लाइव टाइपिंग करेंगे आज यूपी ट्रिपल एस टी का हिंदी का। यूपी ट्रिपल एस टी हिंदी का मंगल इन स्क्रिप्ट वाला करेंगे दोस्तों। विंडो स्पेस से लैंग्वेज स्विच करेंगे, और देन स्टार्ट टाइपिंग पे क्लिक करेंगे। स्लो टाइप करना है दोस्तों, और हमें क्वालिफाई भी करना है।
देखिए दोस्तों, बैक स्पेस काउंट हमारा 12 है और स्पीड आई है 32 की। वन मिस्टेक हो गई लास्ट वाला वर्ड। तो ऐसे ही हम स्लो टाइप करके भी मतलब क्वालिफाई कर सकते हैं एग्ज़ाम। और जो लोग स्टार्ट कर रहे हैं वो लोग ऐसे हिंदी का इन स्क्रिप्ट का लेआउट चिपका सकते हैं दीवार पे। ओके, यही था वीडियो दोस्तों। अगर हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।